हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज हमारे पास एक सेट आया था लावा, जो बिल्कुल ओके था। हमने दूसरी बैटरी से चेक किया, सेट ऑन हो रहा था, बट इस बैटरी से सेट ऑन नहीं हो रहा है। बैटरी को हम दूसरी बैटरी से चेक करते हैं। पहले सेट को ये बैटरी से चेक करते हैं। पहले चेक अदर बैटरी चेक किए, सेट हमारा ऑन है, बट इसमें इशू क्या है? इसमें बैटरी प्रॉब्लम है। बैटरी ना फूली है ना डैमेज दिख रही है। बैटरी की वोल्टेज हम चेक करते हैं। बैटरी वोल्टेज 0 है। बट इसमें सेट ओके है। बैटरी को हमने बूस्ट करके देखा, भी बैटरी ओके नहीं हो रही है, सही नहीं हो रही है। सबसे पहले हम बैटरी के ऊपर रैपर को हम रिमूव करेंगे। पीसी के ऊपर जो प्लास्टिक की कवर है उसको रिमूव करेंगे। नंबर 2, इस पर अगर आपको दिखाई दे रहा होगा गाइस, तो ये वाटर डैमेज है, जिसके कारण प्रॉब्लम आ रही है। अच्छे से क्लीन करना है। खूब अच्छी तरह क्लीन करना है। हल्का सा हीट देते हैं। फिर चेक करते हैं। नंबर 4, 3 हमारी बैटरी ओके हो गई है। उसी तरह फिर पैकिंग कर लेते हैं।